તત્કાલીન પ્રમુખાથિક સર્જરી દિવસ પંદર જુલાઈ બે હાજર એકવીસ ના રોજ ઉજવવામાં આવ્યા આ પછી વર્ષ બે હાજર માં પંદર જુલાઈને વિશ્વભરમાં વિશ્વ પ્લાસ્ટિક સર્જરી દિવસ તરીકે માન્યતા આપવામાં આવી અને દર વર્ષે 15 જુલાઈ ના રોજ વિશ્વ પ્લાસ્ટિક સર્જરી દિવસ ઉજવવાનો શરૂ કરવામાં આવ્યું હતું ત્યારે આજે વિશ્વ પ્લાસ્ટિક સર્જરી દિન નિમિત્તે સુરત નવી સિવિલ હોસ્પિટલમાં ઓડિટોરિયમ ખાતે પ્લાસ્ટિક સર્જરી એવરનેસ કાર્યક્રમનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું જેમાં જાણીતા પ્લાસ્ટિક સર્જન દ્વારા નર્સિંગ સ્ટાફ તેમજ મેડિકલ સ્ટાફને પ્લાસ્ટિક સર્જરી બાબતે માહિતીઓ આપી માર્ગદર્શન આપવામાં આવ્યું હતું तो आज ये विश्व प्लास्टिक सर्जरी दिन निमित्त जाणीता प्लास्टिक सर्जन पाथती विगतवार प्लास्टिक सर्जरी विषय माहिती ओ जाणिए माय सेल्फ डॉ निशा कालरा आई एम वर्किंग एज हेड ऑफ द डिपार्टमेंट प्लास्टिक सर्जरी न्यू सेवन हॉस्पिटल सुरत सिंस 15 इयर्स आई एम वर्किंग हियर एंड टुडे आई एम ग्लैड टू सेलिब्रेट द वर्ल्ड प्लास्टिक सर्जरी डे टुडे इज 15 जुलाई 2025 एंड वी हैव अरेंज्ड अ स्मॉल इवेंट फॉर अवेयरनेस अमंग द नर्सिंग स्टाफ बिकॉज काफी सारे पेशेंट्स आके पूछते हैं कि प्लास्टिक सर्जरी में आप क्या प्लास्टिक यूज करते हो तो ऐसे बहुत सारे मिथ्स होते हैं पेशेंट के दिमाग में जिसको करेक्ट करने के लिए हमने अवेयरनेस प्रोग्राम रखा है ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों के बीच में अवेयरनेस हो कि व्हाट इज प्लास्टिक सर्जरी एंड वी वांट टू तो बिल्ड अप अवर डिपार्टमेंट एंड गेट मोर पेशेंट्स ताकि ज्यादा से ज्यादा पेशेंट को फ्री ऑफ कॉस्ट सर्जरी का फायदा हम सरकारी हॉस्पिटल में दे सके तो इसके लिए हमने अवेयरनेस प्रोग्राम रखा कि प्लास्टिक सर्जरी का जो स्टार्टअप हुआ था किस तरह से हुआ था इंडिया में कब हुआ और वर्ल्ड और प्लास्टिक सर्जरी डे क्यों मनाया जाता है प्लास्टिक सर्जरी डे है पूरे विश्व को इंडिया की जो ऋषि मुनि सुश्रुत थे उन्होंने सबसे पहली बार नाक बनाई थी एक मरीज की उसके बाद से काफी सारे प्रोसीजर्स और हुए प्लास्टिक सर्जरी को डेवलप करने के लिए एंड अभी तक इंडिया में जो डे मनाया जाता था वो 15 जुलाई था बट 2011 के बाद हमारा रिप्रेजेंटेशन जब इंडिया वर्ल्ड में हुआ कि सर्जरी हम ही ने शुरू करी है तो इट इज बेटर कि आप लोग वही दिन को एज अ वर्ल्ड प्लास्टिक सर्जरी डे मनाएं तो उन लोग ने भी एक्सेप्ट किया दे अंडरस्टूड दैट ये इंडिया का बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन है प्लास्टिक सर्जरी में इसके लिए इंडिया का जो प्लास्टिक सर्जरी डे था वो अब वर्ल्ड प्लास्टिक सर्जरी कॉस्मेटिक के, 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 के लिए भी कर सकते हैं जो आम लोग जानते हैं सर्जन ओनली बट इसमें साथ ही साथ एक्सीडेंट केसेस होते हैं बचपन से कोई के केसेस हैं कैंसर की सर्जरीज हैं ये सब भी प्लास्टिक सर्जरी में आते हैं आपने अपनी जो जर्नी है उसमें हमारे यहाँ दो दिन ओपीडी रहता है मंगल और शुक्रवार को और उसमें हम लगभग सत्तर से अस्सी पेशेंट देखते हैं एक ओपीडी में एंड महीने के हम सौ सर्जरीज करते हैं तो उसमें ज्यादातर सर्जरीज तो जले हुए पेशेंट्स का रहता है लाइक फिफ्टी परसेंट पेशेंट्स वो होते हैं जो जल के उनके हाथ टेढ़े हो जाते हैं या गला चिपक जाता है थोड़ी चिपक जाती है तो ये सब ज्यादा यहाँ पे पेशेंट्स आते हैं कॉस्मेटिक सर्जरी का अवेयरनेस काफी बढ़ रहा है अभी राइनोप्लास्टी बहुत लोग पेशेंट्स आ रहे हैं कराने के लिए अभी पिछले महीने में ही चार चार राइनोप्लास्टी करी है हम लोग ने दूसरा फिर बहुत पेशेंट्स आते हैं लाइक किसी का होट कटा हो कोई उंगली जुड़ी हो तो वो सब भी काफी सर्जरी प्लास्टिक सर्जरी में कितना खर्चा होता है कहाँ फिर कहाँ खर्चा प्राइवेट में रहता है यहाँ पे तो सब कुछ फ्री है तो आई वुड रिक्वेस्ट की क्वालिटी वी आर गिविंग सेम एंड

શું તમે શરીરના સાંધાના દુખાવાથી પીડાઈ રહ્યા છો કે પછી તમે કોઈ સ્પોર્ટ્સ ઇન્જરીથી પીડાઈ રહ્યા છો લખવાની બીમારી બાદની પીડા સહન કરી રહ્યા છો શું તમને સ્પાઇનલ પ્રોબ્લેમ છે તો આ તમામ દુખાવાને હવે બાય બાય કરી દો કારણ કે માસ્ટર ડિગ્રી ધરાવતા ખૂબ જ અનુભવી ફિઝિયોથેરાપિસ્ટ ડૉક્ટર અમિત પટેલ પાસે તમે આ તમામ સમસ્યાઓનું સચોટ નિદાન કરાવી ફરીથી નોર્મલ જિંદગી જીવી શકો છો તો સરનામું નોંધી લો કોમ્પ્રહેન્સિવ કેર સેન્ટર ડીડી સ્ટ્રીટ લાઇબ્રેરી પાસે અનુરાગ સારીઝની લાઈનમાં નવસારી